दोस्तों, मुन्ना बहुत मेहनती है। दिन भर खेत में हल चलाता है। एक दिन मुन्ना के पास फोन आता है कि तुम्हारी माँ की तबीयत बहुत खराब है। मुन्ना ये सुनता है और अपने माँ के पास जाता है और देखता है कि उसकी माँ की तबीयत खराब है। और मुन्ना साइकिल से तुरंत शहर की ओर चल देता है और डॉक्टर के पास जाता है। डॉक्टर उसे दवा देते हैं। मुन्ना दवा लेकर आने लगता है। तभी कुछ हरामी बंदर उसका रास्ता रोक लेते हैं और उसे मार कर दवा छीन लेते हैं। मुन्ना घर आता है। लेट हो जाने की वजह से मुन्ने की माँ मर जाती है। यह सब देखकर मुन्ना गुस्सा हो जाता है और दिन भर पढ़ने लगता है और तैयारी करता है। और कुछ दिनों में मुन्ना का सिलेक्शन पुलिस में हो जाता है और मुन्ना उन्हीं बंदरों को हथकड़ी पहनाकर जेल में डाल देता है। यह क्या, आपने इस मुन्ना के लिए अभी तक एक लाइक नहीं किया?